इमेजिन कीजिए कि अगर अल्लाह के नबी आपका हाथ पकड़ के आपको जन्नत में दाखिल करवाएं तो कितनी खुशी होगी, है ना? लेकिन उससे पहले लाइक करके कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें ताकि आपको सवाब मिले, और साथ ही में अपने मुसलमान भाइयों को शेयर कर दें। जितने भी पढ़ेंगे उसका पूरा क्रेडिट और सवाब आपको जाएगा। दुआ क्या है? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस दुआ को दिन में 3 मरतबा पढ़ेगा, कभी भी किसी भी टाइम पढ़ लेता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है मैं जिम्मेदार हूँ क़यामत के दिन उसका हाथ पकड़ के जन्नत में दाखिल करने का। वो दुआ क्या है? रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिया। तो शेयर कर दो अपने उस दोस्त को जिनको अल्लाह के नबी से मोहब्बत है।